तुम अपने बच्चों को इस जंगल से ले जाओ वरना मैं उनको मार दूंगा। हाँ मेरा बच्चा। तुम अपने बच्चों को इस जंगल से ले जाओ वरना मैं इनको मार दूंगा। कोई भैया हमने आपका क्या कसूर किया है? मुझे कुछ भी नहीं सुनना, तुम यहाँ से निकल जाओ तो तुम्हारे लिए बेहतर होगा। मेरे बच्चों हमें यहाँ से निकल जाना चाहिए वरना ये कौवा तुमको मार देगा। अम्मी जान, आप हमें कहाँ पर ले जाएंगी? इस जंगल में तो बहुत खौफनाक सांप रहते हैं। फिक्र ना करो मेरे बच्चों, मैं तुम्हें हर खतरे से बचाऊंगी। मेरा बेटा, अब ये तुम्हारा नया घर है। मेरे बच्चों, अब ये हमारा घर है। तुम आराम करो, मैं तुम्हारे लिए खाना लेके आता हूं। मेरे बच्चों, खाना खा लो। तुम यहां से चले जाओ वरना मैं तुमको जिंदा नगल दूंगा। बाबा बाबा, एक बड़ा सांप आया था, उसने कहा तुम यहाँ से चले जाओ। क्या सांप कहाँ गया? मेरे बच्चों, हमें यहाँ से चले जाना चाहिए वरना सांप तुम दोनों को खा जाएगा। मेरे बच्चों, अब ये हमारा घर है। तुम यहाँ से निकल जाओ वरना तुम्हारी खैर नहीं। बाबा, बाज ने कहा यहाँ से निकल जाओ वरना सबको खा जाऊंगा। क्या बाज? हाँ बाबा, जल्दी चलो। ठीक है बेटा, हम जाएंगे। वो कहावत तो सुनी होगी ना कि जैसी करनी वैसी भरनी।